أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے، اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں. ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عزوجل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے. اسے بھی اللہ کی ہدایت ملے، اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں، اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے، اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر، ان کے اہل عیال پر اور ان کے صحابہ پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں ایک مسلمہ کی محبت کی ایک اور سیشن کے ساتھ آپ لوگوں کے پاس آئی ہوں. آج ہم لوگ ڈسکس کریں گے کہ نکاح کے اور شادی کے فائدے کیا ہے. سب سے پہلے تو نکاح کے فوائد میں سے، یعنی سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ دین اور ایمان کی حفاظت ہے. ایک حدیث ہے، طبرانی اور حاکم کی صحیح حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ نے تمہیں صالح بیوی عطا کی، اس نے تمہاری مدد کی ہے کہ تمہارا آدھا دین، یعنی نصف دین کی حفاظت ہو گئی. اب اسے آدھے کے بارے میں اللہ سے ڈرنا چاہیے. یعنی اب آپ دیکھیے کہ جب انسان زنا سے بچ جاتا ہے، اس کی زندگی میں ایک سکون آ جاتا ہے، اور ایک نکاح سے، جیسے ہم لوگوں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابے داری انسان کرتا ہے، انبیاء اور رسول کی سنت پوری کرتا ہے، تو اس کا آدھا دین مکمل ہو جاتا ہے. تو اس طرح دین کی اور ایمان کی حفاظت ہوتی ہے نکاح سے. اور پھر دوسرا فائدہ یہ ہے کہ عزت اور عصمت کی حفاظت. انسان کیا ہوتا ہے، جب نکاح میں ایک اس بندھا جاتا ہے، یا نکاح میں ایک اپنے پارٹنر کے ساتھ رہتا ہے، اپنے سپاؤس کے ساتھ رہتا ہے، تو فحش سے، زنا سے، حرام کاموں سے وہ بچ جاتا ہے. اور ایکچولی جب سیکشلی انسان سیٹسفائی ہو جاتا ہے، تو پھر وہ حرام چیزوں سے باہر معاشرے میں یا سوسائٹی میں اٹریکٹ نہیں ہوتا ہے. اب اگر آپ دیکھیں گے تو جس طرح جو ہے بلو فلمز دیکھنے کا جو ہے طریقہ ہے، یا پون فلمز، یا سائبر سیکس کا، تو یہ کن لوگوں میں زیادہ کامن ہے؟ از اٹ کامن جو ہے جو انمیرڈ پیپل ہوتے ہیں ان میں زیادہ کامن ہے، یا پھر ان وہ لوگ ان چیزوں سے اٹریکٹ ہوتے ہیں، یا وہ لوگ ان چیزوں میں پڑ جاتے ہیں جن کو اپنے سپاؤس سے سیکشل سیٹسفیکشن نہیں ملتا؟ تو اگر نکاح میں انسان آئے اور اس کے بعد سپاؤس سے وہ پورا سیٹسفیکشن اس کو ملے، تو انسان کی شرمگاہ کی حفاظت ہوتی ہے، اس کی نظر کی حفاظت ہوتی ہے، اور اس کی عزت اور عصمت کی حفاظت ہوتی ہے، اور انسان فحش سے، زنا سے، اور حرام کاموں سے میں مبتلا ہونے سے بچ جاتا ہے. اب آپ لوگ یہاں پہ کہیں گے کہ جیسے میں ابھی آپ لوگوں کو بتائی کہ موسٹلی یہ فحش کاموں میں کون لوگ مبتلا ہوتے ہیں، جو جن کا کوئی پارٹنر نہیں ہوتا، یا جو نکاح میں بندھے ہوئے نہیں ہوتے. تو لیکن آج کل اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے ہمارے معاشرے کو، ہماری قوم کو، کہ میرڈ پیپل آر آلسو گیٹنگ انٹو آل دیز تھنگس. لیکن وائی آر میرڈ پیپل گیٹنگ انٹو آل دیز تھنگس؟ اونلی یا موسٹلی وین دے آر ناٹ سیکشلی سیٹسفائڈ ود دیئر پارٹنر. اور اسی لیے یہ کورس ہے، یا یہ پھر سیشنز ہے، جس میں ایک ہیلدی سیکشل لائف ہونا کتنا ضروری ہے، ناٹ اونلی ٹو ہیو اے ہیلدی میرڈ لائف، بٹ آلسو ٹو پروٹیکٹ دا سوسائٹی اینڈ پروٹیکٹ آر سیلز فرام زینا اینڈ آل دس فحش. تو ان شاء اللہ تعالیٰ دھیرے دھیرے ہم سارے پوائنٹس کور کریں گے مارٹل لائف کو لے کر. پھر تیسرا جو ہے، پہلا ہو گیا دین اور ایمان کی حفاظت، جیسے ہم حدیث لیے، پھر دوسرا ہو گیا عزت اور عصمت کی حفاظت، پھر تیسرا ہو گیا دل کا سکون. جیسے ہم جو ہے پہلے بھی یہ آیت لے چکے تھے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ومن آیاتہ ان خلق لکم من انفسکم ازواجا لتسکنوا الیہا. اللہ تعالیٰ جو ہے بتائے اس پہ، اس آیت میں، کہ اللہ تعالیٰ ایک دوسرے کے لیے جو ہے کیا بنائے، انہی کے نفس میں سے جوڑے بنائے، تاکہ ان کے نفس کو
सुकून मिले, क्योंकि जो सुकून, जो कंफर्ट एक स्पाउस से या फिर एक हस्बैंड को अपने वाइफ से, एक वाइफ को अपने हस्बैंड से मिलती है, वो सुकून, वो लुत्फ, वो क्लोजनेस, वो मोहब्बत, वो कंफर्ट, वो प्रोटेक्शन कोई और रिश्ते में नहीं है। भाई बहन का रिश्ता अपनी जगह है, दोस्तों का रिश्ता अपनी जगह है, माँ बाप का रिश्ता अपनी जगह है, लेकिन ये कंफर्ट, ये सुकून, ये लुत्फ और ये मोहब्बत, ये क्लोजनेस, ये फ्रैंकनेस, ये जो है कोई और रिश्ते में नहीं है। और इसीलिए अल्लाह ताला ने जन्नत में सबसे पहले अगर किसी रिश्ते का ज़िक्र किया है तो वो स्पाउस का ज़िक्र किया है कि स्पाउस के साथ, यानी जन्नत भी जन्नत तभी लगेगी जब इंसान का स्पाउस उसके साथ होगा। और फिर आप देखिए कि इंसान जो है मोहब्बत के लिए क्या क्या नहीं करता है, अपने माँ बाप को छोड़ देता है, अपने घर वालों को छोड़ देता है, लेकिन मोहब्बत के बिना वो रह नहीं सकता। तो अल्लाह ताला ने ये एक जो है मर्द और औरत के बीच में एक नेचुरल अफेक्शन, क्लोजनेस, सुकून रख दिया है, जिसको हलाल तरीक़े से सिर्फ़ और सिर्फ निकाह के ज़रिए जो है इंजॉय किया जा सकता है, या फिर उसको उसका लुत्फ इंसान जो है उठा सकता है, मुसलमान उठा सकता है। फिर लुत्फ़ और सुकून के साथ साथ अज्र भी है, निकाह में अज्र है, डेफिनेटली निकाह में अज्र है। जैसे हम ये हदीस पहले भी ले चुके कि अबू ज़र और रदी अल्लाह तआला अन्हु और कुछ सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे, या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अमीर लोग जो है वो तो सारे अज्र और सवाब ले गए, वो नमाज़ें भी पढ़ते हैं जैसे हम पढ़ते हैं, रोज़े भी रखते हैं जैसे हम रखते हैं, लेकिन उनके पास तो माल है, उसे सदक़ा भी देते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अल्लाह ने जो तुम्हें दिया है उसको सदका करो, हर तस्बीह यानी सुबहानअल्लाह सदका है, हर तकबीर अल्लाहु अकबर यानी सदका है, हर तहलील यानी ला इलाहा इल्लल्लाह वो सदका है, हर तहमीद यानी अल्हम्दुलिल्लाह वो भी सदका है, नेकी का हुक्म देना वो भी सदका है, बुराई से रोकना वो भी सदका है। फिर आखिरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, यहाँ तक कि बीवी से जमा करना वो भी सदका है। यानी अब आप देखिए कि बीवी से जमा करना, यानी मियाँ बीवी जब सेक्स, सेक्शुअल इंटरकोर्स होता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पे कह रहे हैं कि वो भी बाएँ से अज्र है। तो सहाबा अकराम ने पूछा, वो कैसे जो है इसमें अज्र है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब जिना करते हो तो गुनाह नहीं है, वैसे ही हलाल तरीक़े से इसको जो है करोगे तो नेकी लिखी जाती है। तो अब आप देखिए कि हम सोचते हैं कि मैं नेकी कैसे करूं, कैसे करूं, क्या करूं, क्या काम करूं, खूब सदका कैसे करूं, और ख़ास तौर से औरतों के पास जो है कंपैरेटिवली मर्दों से माल कम होता है, तो वो ये सोचते हैं कि हम तो बहुत कुछ करना चाहते हैं एंड क्या करें, वी डोंट हैव सो मेनी सोर्सेस। लेकिन अब आप देखिए कि हदीस कितनी ब्यूटीफुल है कि अल्लाह ताला कह रहे हैं कि तुम्हारे लिए अज्र बेहिसाब है, जस्ट लूटो, क्या करना है, कुछ भी नहीं, खूब तस्बीह करो। अब आप देखिए, सुबहानअल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा अल्हम्दुलिल्लाह, ये करना कोई बड़ी बात है हमारे लिए? यानी आप किचन में हैं, खाना बना रहे हो, कपड़े फोल्ड कर रहे हो, चल रहे हो, फिर एनी टाइम यू कैन डू तस्बीह, तकबीर, तहलील, तहमीद, कभी भी कर सकते हैं। एंड उसके साथ बस एक शोहर को खुश रखना है, और क्या चाहिए? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं कि ये सदका है, इसमें नेकी है, और हमें क्या चाहिए, व्हाट एल्स डू वी वांट? अल्लाह ताला ने हमारे लिए जो है मौके बे इंतहा रखे हैं कि हम अज्र को और सवाब को बे इंतहा लूटे, बस हमको जो है उनको देखना है, और बहुत करीब है ऐसे मौके हमारे, हमको बस जस्ट देखना है और उन को जो है लूटना है, समझिए आप। फिर माशरे में सुकून रहता है। अब आप देखिए कि जब इंसान घर में एक ये सैटिस्फैक्शन और सुकून जब मिल जाता है, तो माशरे में ऑटोमेटिकली रेप केसेस कम हो जाते हैं, क्योंकि इंसान जब अपने आप को खुद यानी ख़ुद को निकाह से दूर रखता है, तो ये गैर फितरी चीज़ है, ये अननेचुरल सी चीज़ है। तो अब इसमें क्या हो जाता है कि फिर एक इमोशनल एंड मेंटल पीस जो है इंसान का चला जाता है, और फिर इससे क्या होता है, माशरे में रेप केसेस एंड ऑल सब चीज़ बढ़ जाते हैं। तो टू बी इन मैरिटल रिलेशन इज़ वेरी गुड, नॉट ओनली फॉर इंडिविजुअल मेंटल पीस, मेंटल हेल्थ, फिज़िकल हेल्थ, बट आल्सो वेरी वेरी नेसेसरी फॉर सोशल पीस एंड सोशल बैलेंस।
और अगर आप देखेंगे कि ये जो आप कहते हैं कि अगर आप वैसे भी देख लीजिए कि एक इंसान है जो शादी के एज का है और हु कैन हैव अ गुड लाइफ विथ हिज और हर, या फिर आदमी है तो विथ हिज स्पाउस, या फिर एक औरत है तो विथ हर स्पाउस, और उनकी शादी नहीं हुई, तो उनका एक बेचैनी, उनका एक हमेशा इरिटेटेड रहना, दिस इज़ नेचुरल. तो अब दिस विल इफेक्ट इन टर्न द सोसाइटी ऑल्सो, नॉट ओनली अबाउट द रेप केसेस एंड ऑल, बट इट विल इफेक्ट द जो है एफिशिएंसी, वो इंसान की कम हो जाती है. एंड देन इन माशरे में हमेशा छिड़छिड़, लड़ाई झगड़ा इंसान करते हुए एक पीसफुल एनवायरनमेंट जो है वो नहीं रहता. देन नेक्स्ट इज़ उम्मते मुहम्मदी में इजाफा, यानी एक मकसद निकाह का सबसे बड़ा ये है कि उम्मत में कसरत हो. ठीक है, नस्ल आप यानी हमारी नस्ल जब आगे बढ़ती है तो आप की उम्मत में कसरत होती है, और आप जो है उम्मत की कसरत से बहुत क़यामत के दिन खुश होंगे. लेकिन एक बात मैं यहाँ पर एक पॉइंट ज़रूर मेंशन करना चाहूँगी कि सिर्फ उम्मत की कसरत इज़ नॉट इनफ. गुड प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स की कसरत होना ये बहुत ज़रूरी है. तो हम बीइंग विमेन, इट्स नॉट ओनली कि सिर्फ बच्चे हो या चार बच्चे या पांच बच्चों की मैं माँ बन जाऊँ, दैट इज़ नॉट इनफ, लेकिन इनकी तरबियत भी हमारे हाथों है. तो इनकी ऐसी तरबियत करना है जिससे आप वाकई में फ़ख्र महसूस करें. अगर हम उम्मत की कसरत तो है, लेकिन ऐसी उम्मत को खड़ा कर दिया आप के सामने क़यामत के दिन, जो नाच गाने में मुब्तला थी, जो जो है ठुमके लगा रहे थे, जो जिना भी कर रहे थे, शराब भी पी रहे थे, तो ये बाइसे वो नहीं, खुश नहीं होंगे आप इसके ऊपर. उनको तो अफसोस होगा कि उनकी उम्मत का क्या हाल हो गया. तो हम हमारे बच्चों को क्या कर रहे हैं, आप देखिए, छोटे छोटे बच्चे जिनको अकल भी नहीं होती, वो गानों पर ठुमके लगा रहे हैं, वो पता नहीं उस एज से हम उनको इतना ज़्यादा गुनाह को का एक्सपोजर उनको हम दे रहे हैं कि उस माहौल में उनको ये नहीं समझ आ रहा कि दिस इज़ एक्चुअली रॉन्ग एंड दिस इज़ एक्चुअली गुनाह. क्योंकि जो गुनाह पे माँ बाप अप्रिशिएट कर रहे हैं, थालियाँ बजा रहे हैं, बच्चा कैसे समझेगा कि दिस इज़ एक्चुअली गुनाह एंड दिस इज़ एक्चुअली नॉट एक्सेप्टेबल. तो बीइंग वुमेन ये हमारे ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि ना कि सिर्फ जो है तादाद में, यानी उम्मत की तादाद में कसरत हो, बल्कि ये जो उम्मत है वो गुड प्रैक्टिसिंग मुस्लिम्स भी बने. देन ख़ानदान और रिश्तेदारियों का मजबूत होना. अब आप देखिए, जब दो लोगों में के दरमियान निकाह होता है, यानी मर्द और औरत के बीच में निकाह होता है, इट्स नॉट ओनली अ रिलेशन बिटवीन दैट मैन एंड अ वुमन, बट दो फैमिलीज़ के बीच में क्या होता है, रिलेशनशिप होती है. दो फैमिलीज़ जब एक साथ आती है, जब दो ख़ानदानों में रिश्तेदारियाँ बनती है, तो एक बच्चों की तरबियत के लिए, जो बच्चों के मेंटल एंड फिज़िकल ग्रोथ के लिए एक परफेक्ट एनवायरनमेंट है, उसका जो है वो एक परफेक्ट एनवायरनमेंट बनता है जहाँ पे एक बच्चा अच्छी तरबियत पाए, नॉट ओनली फिज़िकल बट ऑल्सो मेंटल ग्रोथ. अब आप भी इसका एग्जाम्पल देख सकते हैं कि एक सिंगल पेरेंट अगर है तो वो बच्चे की तरबियत कैसे करता है, और फिर जब सिंगल पेरेंट के से तरबियत पाने के बाद बच्चे का जो मेंटल स्टेटस होता है तो वो एक डिफरेंट होता है. आई हैव बीन लाइक रीडिंग लॉट्स ऑफ पोस्ट ऑन सोशल मीडिया ऑल्सो, जो माँ बाप के प्यार से महरूम थे या फिर एक पेरेंट के प्यार से महरूम थे, यानी वो दे हैव बीन वेरी सक्सेसफुल इन लाइफ, लेकिन माँ बाप की का प्यार नहीं होने की वजह से दे फील लोनलीनेस, दे फील इनकम्प्लीट, एंड समटाइम्स सम पीपल दे डू क्राई कमिंग लाइव ऑन सोशल मीडिया कि हमें बता दो कि माँ बाप का प्यार कैसे है. तो एक जब ये बात आई है तो फिर मैं यहाँ पे एक दो बातें बताना चाहूँगी कि माँ बाप बहुत बड़ी
नेमत है, माँ बाप बहुत बड़ी रहमत है, और अगर आपके माँ बाप है और उनसे कुछ भी थोड़ी सी अनबन है या वॉट एवर, भले ही वो आपके हिसाब से गलत भी क्यों ना हो, वी आर इनकम्प्लीट विदाउट पेरेंट्स. तो पेरेंट्स को कॉल करें, उनसे रिलेशनशिप ठीक करें, वो बहुत बड़ी नेमत है हमारी ज़िंदगी में, उसका जो है एहसास करें, उसको रियलाइज़ करें. और जब कोई नेमत होती है या कोई वैल्यूबल चीज़ होती है, तो उसको कैसे रखना है और कैसे वैल्यू करना है, ये हमको समझना है और ये रियलाइज़ करना है, ठीक है. एंड प्लीज़ ट्राई टू करेक्ट दिस इन योर लाइफ्स, अगर ये चीज़ में कहीं ना कहीं कोई ना कोई छूट रह रही है. सेकेंडली, माँ बाप वाकई में बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन माँ बाप यानी जिस तरह मैं अभी आपको बताई कि बच्चों के लिए बहुत बड़ी नेमत है, बच्चे आर इनकम्प्लीट विदाउट देयर पेरेंट्स. सो इट्स यानी एक इंसान अपने पेरेंट के बिना इनकम्प्लीट होता है, और उसका इम्पैक्ट जो है उसकी पूरी लाइफ मरने तक, एंड इनफैक्ट मरने के बाद भी जो है अल्लाह ताला पूछेंगे कि माँ बाप के साथ क्या किया और माँ बाप और औलाद का क्या मामला था. तो डेफिनेटली ये बच्चों के लिए या फिर औलाद के लिए माँ बाप बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन व्हेन यू आर अ पेरेंट तो औलाद इज़ नॉट ओनली यानी यू आर नॉट ओनली अ ब्लेसिंग फॉर योर चिल्ड्रन, बट इट्स अ वेरी बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन पेरेंट कि वो एक अच्छा पेरेंट बने और अपने औलाद का ख्याल करें, उनकी अच्छी तरबियत करें फॉर अ गुड फिजिकल एंड मेंटल ग्रोथ ऑफ योर चाइल्ड. तो औलाद बहुत बड़ी नेमत है एक इंसान के लिए. तीन चार औलाद हो जाती है तो अच्छा, ये भी बच्चा, ये भी बच्चा, कभी माँ बाप जो है बहुत छिड़छिड़े होने लगते हैं कि ये क्या परेशान कर रहा है. एंड होता है, मेरे साथ भी होता है, एंड स्पेशली एज़ यू ऑल नो कि एक तो मुझे बहुत टाइम के बाद ये बच्चा हुआ है, एंड बिलीव मी अभी भी राइट नाउ ही इज़ सिटिंग ऑन माई लैप. समटाइम्स सोचती हूँ कि अल्लाह ताला ने कैसे जो है मेरे साथ एक मुझे एक आजमाइश में डाला है कि आफ्टर सच अ लॉन्ग टाइम एक फिर औलाद हो गई, एंड स्पेशली वाई एम इन्वॉल्व इन टू सो मच ऑफ वर्क एंड आई एम सो बिज़ी. तो फिर अल्लाह ताला की क्या आजमाइश. कभी कभी ये भी ख्याल आता है कि शायद जिनके छोटे छोटे बच्चे थे और मैं उनको जो है बहुत तालीमुल कुरान के कोर्सेज़ में भगाती थी और फ़िक्ह के कोर्सेज़ में भगाती थी, तो उनकी शायद दुआ थी कि इनको भी एक छोटा बच्चा हो जाए तो पता चले कि कितनी डिफ़िकल्ट लाइफ होती है. खैर, एनीवेज, दुआओं के लिए भी शुक्रिया. शायद किसी की दुआ जो है थी होगी कि इनको भी पता चले छोटे बच्चे के साथ कैसी लाइफ होती है. लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, ऐसे नहीं कि नहीं आती छोटे बच्चे के साथ, बट ये हार नहीं है. मैं यही सोचती हूँ कि शायद अल्लाह ताला ने मुझे औलाद इस वक्त, इस मौके पर, इस उम्र में, इतने टाइम के बाद, एंड व्हेन आई एम ओवरलोडेड, लोडेड बोलना बहुत छोटा वर्ड है, ओवरलोडेड विद वर्क, तो अल्लाह ताला ने मुझे शायद इसलिए दिया. इसमें अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं कि शायद अल्लाह ताला सबको बताना चाहते हैं कि औलाद इज़ रियली वेरी बिग नेमत, लेकिन इसके साथ साथ सब काम भी इंसान जो है अगर मैनेज कर कर करना चाहे तो कर सकता है, एंड लेकिन उसके लिए बहुत सब्र चाहिए, बहुत सब्र चाहिए. एंड बिलीव मी, जो सब्र मैं इस टाइम पे पर जो है जो मैं कर रही हूँ, वो शायद मैं अपने टफेस्ट टाइम्स ऑफ लाइफ में भी नहीं की थी होंगी जितना सब्र मैं अपने आप को कर रही हूँ. बिकॉज अपने आप को गुस्से से, छिड़छिड़े से, इरिटेशन से, ये सारी चीज़ों से रोक कर रखना एंड देन कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन योर वर्क इज़ रियली वेरी डिफ़िकल्ट. बस आप लोग सब दुआ करिए मेरे लिए कि अल्लाह ताला मेरे लिए आसान करें. खैर, बात बताने की ये थी कि बीइंग अ पेरेंट इट्स नॉट ओनली फॉर यू बट फॉर माई सेल्फ ऑल्सो, कि इट्स नॉट जस्ट बीइंग अ पेरेंट. हाँ भाई ठीक है, मैं भी जो है तीसरा बच्चा हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह खुश हो गई, उम्मत में कसरत हो गई. इट्स नॉट जस्ट लाइक दैट. इट्स के फॉर अ चाइल्ड यू आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड यू आर इनकम्प्लीट विदाउट दैट चाइल्ड. जैसे वी आर एज अ पेरेंट वी वेर कम्प्लीट, एक एक बच्चा हो गया वी वेर कम्प्लीट, दूसरा हो गया वी वेर कम्प्लीट, बट तीसरा हो गया, ओके तीसरा हो गया, बट इट्स नॉट दैट फॉर एवरी सिंगल चाइल्ड ऑफ योर्स. हर बच्चे के लिए हम बहुत इम्पॉर्टेंट हैं, नॉट ओनली फॉर देम बट टू शेप देयर फ्यूचर. खैर, सब चीज़ तो अल्लाह ताला के हाथ में है, बट हमारी परवरिश, हमारा ब्रॉटअप, हाउ वी आर विद देम,
that will have a very great impact on their minds, on their life, on their lives. बड़े बड़े हो जाते हैं बच्चे, 50-50 60-60 साल के हो जाते हैं, लेकिन उनकी पर्सनालिटी शेपअप जब होती है जब पेरेंट्स उनके साथ कैसे होते हैं. सो दिस इज़ अ वेरी बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन अ पेरेंट कि अपने बच्चों को हेल्दी एनवायरनमेंट घर में दें, उनकी परवरिश कुरान और सुन्नत के मुताबिक करें, दीन के करीब करें, ताकि उम्मत में कसरत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खुश हो. तो इट इज़ नॉट ओनली, यानी एज़ अ पेरेंट ही सिर्फ हमारे ऊपर ज़िम्मेदारी नहीं है कि बच्चों की अच्छी परवरिश करें और उनका अच्छा ख्याल रखें, बट एज़ जो है बीइंग मुस्लिम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का एक हिस्सा होने के तौर पर भी हमारे ऊपर ये बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम बच्चों को बहुत अच्छा एनवायरनमेंट दें घर में और उनसे बहुत यानी प्यार से मोहब्बत से रहें और उनकी एक मेंटल एंड फिज़िकल ग्रोथ के लिए जो बेस्ट चीज़ है वो उनको हम दें और अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी हम बखूबी निभाएं, जिसके लिए खूब दुआ करें. तो दो पॉइंट्स मैं यहाँ पर आपको बताई कि एक, वी आर इनकम्प्लीट विदाउट आवर पेरेंट्स. तो पेरेंट्स बहुत बड़ी ब्लेसिंग है, उनको वैल्यू करें, उनके साथ जो मामला करना है अच्छे से बेस्ट तरीके से करें, क्योंकि वालदैन के साथ एहसान का रवैया अल्लाह ताला हमेशा बताए. और एहसान अपने हक़ से कम लेना और सामने वाले के हक़ से ज़्यादा देना, और फिर वालदैन का एहसान जितना वो हमारे लिए किए उससे ज़्यादा करना है. इट्स आई डोंट नो अल्लाह ताला जो है ये हमको बताए कि एहसान करना, लेकिन कैसे करना. इवन टुडे मैं जो है ये ढूंढती रहती हूँ कि कैसे हो सकता है एहसान. वो तो हमारे लिए नींद गंवाए, भूख मिटाए, अपने मुँह का निवाला हमारे मुँह में डाले, हम उससे ज़्यादा इट्स रियली इम्पॉसिबल फॉर मी. कभी कभी मैं अल्लाह ताला से बैठ के सवाल किए वैसा भी सोचती हूँ मैं कि अल्लाह ताला आप हुक्म तो दे दिए, बट इट्स रियली इम्पॉसिबल फॉर मी टू डू दिस, कि मैं नहीं कर सकती. हाँ, वालदैन से शिकायत रहती, मुझे भी मेरे वालदैन से एट टाइम्स शिकायत रहती कि आई वॉज़ एक्सपेक्टिंग समथिंग एल्स, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से दे शुड हैव डन दिस. बट उनके जहन से, उनकी सोच से, उनके कैपेबिलिटीज से वॉट दे थाट इज़ बेस्ट दे डिड फॉर अस. तो दिस इज़ द थिंग. एंड सिमिलरली बींग अ पेरेंट इज़ ऑल्सो अ वेरी यानी बिग रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑन अस. तो ये समझना है. एंड आप देखिए माशरे में सिंगल पेरेंट्स जो है वो कैसे स्ट्रगल कर रहे हैं. तो अल्हम्दुलिल्लाह इफ़ यू हैव गॉट योर स्पाउस विथ यू, तो इट्स ऑल्सो अ वेरी बिग ब्लेसिंग कि ये रिस्पॉन्सिबिलिटी में योर स्पाउस इज़ बींग विथ यू. तो ये दो चीज़ें हैं. देन रिस्क में बरकत. रिस्क में बरकत भी जो है निकाह से होती है. जैसे जो है सूरह नूर आयत नंबर 32 में अल्लाह ताला फरमाते हैं इन यकूनु फ़ुक़रा युग़निहिमुल्लाहु मिन फ़ज़लिही. तो अल्लाह ताला फरमाते हैं अगर तुम जो है फ़कीर हो या तुम्हारे पास माल की कमी है तो अल्लाह ताला तुम्हें गनी कर देगा उसके फ़ज़ल से. यानी ऐसा नहीं है कि आपके पास पैसा हो तो ही निकाह करो, यानी आपके स्पाउस की अपनी किस्मत भी होती है, अल्लाह ताला उसके खुद का जो है खाने पीने और उसका इंतज़ाम करता है. तो इससे इंसान जो है यानी उसके नसीब से भी जो है, अपने स्पाउस के नसीब से भी इंसान के जो है उसमें बरकत आती है. और फिर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है कहते थे कि अल्लाह ताला की इताअत करो, अल्लाह ताला की इताअत करो और उनसे निकाह, उसने निकाह का हुक्म दिया है वो करो, वो तुम्हें गनी कर देगा और वो अपना वादा पूरा करेगा. उसी तरह दूसरे सहाबा अकराम भी जो है निकाह में गनी होने को तलाश करते थे. तो निकाह से इंसान गरीब नहीं होता या उसके माल में या पैसे में कमी नहीं होती, लेकिन इससे रिस्क में बरकत होती है. और फिर सोसाइटी जो है डिजीज़ से बच जाता है, सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ जो है जैसे एड्स है और भी बहुत सारे सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ है, तो उससे जो है सोसाइटी क्या होती है निकाह के दायरे में, क्योंकि हेल्दी सेक्शुअल लाइफ होती है एंड हाइजीनिक सेक्शुअल लाइफ होती है, तो सोसाइटी में सोसाइटी सेक्शुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ से बच जाता है. अब रही बात, आई विल जस्ट मेंशन फ्यू
नॉन इस्लामिक एडवांटेजेस ऑल्सो, देन आई क्लोज द सेशन. कि नॉन इस्लामिक एडवांटेजेस निकाह के ये है कि यू हैव समबडी विथ हुम यू कैन शेयर योर लाइफ. यानी कभी ना कभी इंसान को अपना, अपनी खुशी, अपना गम, अपनी कामयाबी, अपना जीत, अपनी छुट्टी, अपनी वकेशन, ये सारी चीज़ें शेयर करने के लिए कोई ना कोई चाहिए होता है, किसी ना किसी की ज़रूरत होती है. तो निकाह में इंसान को एक ऐसा साथी, ऐसा दोस्त मिलता है जिसमें वो अपना खुशी, अपना गम और हर चीज़ जो है बांटता है. देन गुड मेंटल हेल्थ, क्योंकि परेशानी में आप देखिए, आप कंपेयर करिए जो सिंगल होते हैं, जैसे अगर कोई विडो है या विडोर है या फिर जो है डिवोर्सी है, उनकी मेंटल स्टेट कैसी होती है. आई हैव सीन सो मेनी पीपल इन माय सराउंडिंग्स आल्सो कि वो हमेशा एक इरिटेटेड, हर चीज़ को नेगेटिव लेते हैं. दे डोंट हैव एनीबडी टू शेयर देयर हैप्पीनेस और देयर गम विद एनीवन. तो वो जो है हमेशा एक ये मेंटल हेल्थ इश्यूज, देन उसके साथ साथ मेंटल हेल्थ विल डेफिनेटली अफेक्ट द फिज़िकल हेल्थ. तो दिस ये निकाह जो है ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. देन सेक्सुअल डिजीज़ तो अभी हम लिए. उसके बाद जो है सबसे बेस्ट मोहब्बत जो है एक ये है कि कौन सी मोहब्बत सबसे बेस्ट मोहब्बत है. अल्लाह ताला के लिए अगर हम किसी से मोहब्बत करते हैं तो वो सबसे बेस्ट मोहब्बत है, राइट. तो अब आप देखिए कि आजकल क्या कहते हैं अपने लिव इन रिलेशंस या सेक्स आउट ऑफ मैरिटल लाइफ या फिर लिविंग नॉट इन द बॉन्ड्स ऑफ निकाह इज़ गेटिंग वेरी कॉमन. और इस चीज़ का रिवाज जो है बहुत कॉमन हो गया है आजकल. लेकिन अगर कोई, यानी निकाह कौन करता है, निकाह वो इंसान करता है जो अल्लाह ताला से डरता है और इस चीज़ को, यानी इस फितरी चीज़ को अल्लाह ताला की के लिए, अल्लाह ताला की रज़ामंदी के लिए एक हलाल बाउंड्रीज़ के अंदर जो है इसको एंजॉय करना चाहता है या फिर इसको हासिल करना चाहता है. तो अब आप देखिए कि इज़ सेक्स नॉट अवेलेबल आउटसाइड निकाह, इट इज़ अवेलेबल फॉर अ मैन एंड फॉर अ वुमन बोथ. अब आप देखिए कि आज आप अगर खोल कर बैठिए इंटरनेट, आप खोल लीजिए मोबाइल, पहले तो एक ज़माना था जो घर के बाहर जा, आज आप खोल कर बैठिए एंड अफसोस की बात है, व्हेन सिर्फ कॉलिंग ऐप्स मैं खोलती हूँ तो सो मेनी लाइक एडवर्टाइजमेंट्स दे पॉप अप की फाइंड पीपल अराउंड यू. तो डोंट यू थिंक विद इन हाफ एन आवर एनीबडी कैन फाइंड एनीवन विद हुम यू कैन हैव सेक्स विद. इट्स वेरी इजी टू फाइंड अ पर्सन, बट इंसान जो है इन चीज़ों से अपने आप को रोकता है और एक हलाल रिलेशनशिप में आने की कोशिश करता है तो अल्लाह ताला इसके दीन को मुकम्मल करता है. बिकॉज यू गेट इन लव विद अ पर्सन फॉर अल्लाह सुबहान व तआला. अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला हमारी कौम को, बस दुआ ये करिए, आज माँ बाप और बच्चों के रिलेशनशिप के ऊपर हम काफ़ी बात किए, तो बस मैं ये आप सब से गुजारिश करती हूँ कि आप भी दुआ करें कि ये बात को हमारे बच्चे और हमारी नस्लें समझ लें कि हाउ इम्पॉर्टेंट इट इज़ टू बी इन निकाह, हाउ इम्पॉर्टेंट इट इज़ टू बी इन अ हलाल रिलेशनशिप एंड हाउ इम्पॉर्टेंट इट इज़ कि हम एक हेल्दी एनवायरनमेंट अपने घर में, अपने फैमिली में, अपने बच्चों के लिए रखें ताकि आप सल्लम हमारी कसरत पर खुश हो, ना कि उनको कोई गम हो. और अल्लाह ताला हमको हर एक ऐसे काम से बचाए जिससे आप सल्लम को हमारी उनके उम्मत का हिस्सा होने से शर्मिंदा हो. आमीन. चलिए लेट्स एंड टुडे सेशन हियर. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.